हाय दोस्तों, मैं गायत्री साहू आप सभी का स्वागत करती हूँ फिर एक बार अपने चैनल संतो किचन में। आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ वेजिटेबल सूप की रेसिपी। दोस्तों, इस सूप को बनाने के लिए मैंने किचन में सब्जी बनाने के लिए जो सब्जी लिए थे उनके छिलकों का इस्तेमाल किया है। ये सूप सर्दी, जुकाम और बुखार होने पर लिया जा सकता है। ये बहुत ही हेल्दी रेसिपी है। तो चलिए शुरुआत करते हैं रेसिपी के साथ।